हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आज सिकंदराबाद में CTC को यहाँ पीसी लेने के वजह से मेरे को ऑलरेडी पीसी है, लेकिन ये घर में क्या से ले रहा हूँ मैं सेकेंडरी नहीं थर्डरी बोल के दो ऑलरेडी पीसीस के लिए थे मेरे। ये है देखो सिस्टम यहाँ पे आया, मैं ऑलरेडी लेके गया था जाके देखिए। हाँ, तो मैं ले लिया पीसी Ryzen 3 3200G 16GB रैम DDR4 3200 MSI का मदरबोर्ड है और ये सो नहीं M.2 NVMe है 256GB Gen 4 की है SSD। देखो तुम ये देखो शादुल्ला बैठा हुआ है अभी, ये लिया पूरा कंप्यूटर, यही है पूरा वहाँ पे असेंबल करते हैं विंडोज़ डाल के पूरा। ये रैम है, ये M.2 NVMe है, ये प्रोसेसर है, कीबोर्ड नहीं है, माउस है, मदरबोर्ड है, ये मॉनिटर है पूरा 24 इंचेस का है मॉनिटर। ये देखो सीरीज GW2480 है मेरे का है ये सो नहीं, ये मैं GW2480 मेरे पास है, मेरे पास पुराना था वो, अभी ऐसा नहीं GW2490 कैसा है था कि नहीं मालूम। मैं जाके घर में पूरा रिव्यू करता हूँ, स्पेसिफिकेशन पूरा बोलता हूँ तुम लोग को। यहाँ देखो तुम लोग आप तक ये बूट होने का से आधा घंटा भी नहीं लगता, वैसे बोले तो M.2 NVMe है, मैंने ड्यूल चैनल है, जल्दी आता इन्हें आया। देखो चल रहे बोल हाई बोल, कुछ भी नहीं बोलता ब्लॉगों में। पीसी बिल्ड करने आए थे, इन्हें कुछ नहीं बात करा, पूरा हो गया है ये पूरा वहाँ पे चल रहा ऑलरेडी। यहाँ पे कितने चीज़ें नहीं है पीसी बिल्ड करने के वजह से, अच्छा बिल्ड करते हैं पूरा, अच्छा रिकमेंडेशन करते पूरा। इस वजह से मैं भी यहाँ पे आया, 3 लिया था मैं यहाँ पे, अभी चौथा है। चलो जल्दी जल्दी मैं तुमको बता के देखो। तो ये था मेरा पीसी बिल्ड। ये सुना है अभी 2024 दिसंबर में कर रहा था मैं, ऑलमोस्ट 2025 समझो, कहीं बोलते तो दिसंबर 2022 कुछ लिया था मैं वो। अभी सुना मैं 1 महीना यूज करा उसको। अभी सुना नेक्स्ट वीडियो अब देख लो, मैं रिव्यू करता हूँ कि वो लेना है कि नहीं लेने का है। कि जब तक तुम लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। टिल देन टेक केयर।